हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। इस वीडियो में बात करने वाले हैं जूनियर असिस्टेंट जो एलडीसी की जो एग्जाम हुई है 11 अगस्त को। उस भर्ती परीक्षा के यहाँ पर पेपर का एनालिसिस और यहाँ पर कट ऑफ कितनी रह सकती है, साथ ही साथ हमारे 2018 की जो 3 गुना के लिए जो कट ऑफ थी टाइपिंग के लिए, उसके साथ में हम यहाँ पर कंपैरिजन करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखना। इसमें बहुत सारी इंफॉर्मेटिव जो इंफॉर्मेशन है वो आपके लिए यहाँ पर है। तो आप वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं हूं मनीष नागरवाल और आप देख रहे हो नागरवाल ग्रुप। सबसे पहले बात करेंगे टोटल नंबर ऑफ पोस्ट कितनी थी। यहाँ पर 4197 टोटल पोस्ट थी, जिसमें से नॉन टीएसपी की 3433 और टीएसपी की यहाँ पर 764 पोस्ट थी। और यहाँ पर अगर 15 गुना के रिजल्ट की बात करें तो टोटल कैंडिडेट यहाँ पर 15 गुना में अप्रोक्स 63,000 के आसपास आपको देखने को मिले होंगे। और आप ऐसे मान सकते हो कि 60,000 के आसपास कैंडिडेट्स यहाँ पर एग्जाम दी होगी। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर कि पेपर का एग्जाम पैटर्न था वो क्या था। तो यहाँ पर जो पेपर फर्स्ट था उसमें यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 150 थे, जिसमें टोटल मार्किंग यहाँ पर 100 नंबर की थी। और यहाँ पर 3 सेक्शन थे, सामान्य ज्ञान, दैनिक विज्ञान और मैथमेटिक्स का, जिसका प्रत्येक जो सेक्शन था वो 50 क्वेश्चन था। यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि जो यहाँ पर जो क्वेश्चन थे वो सीक्वेंस वाइज नहीं थे। मतलब कि अगर जैसे कि पहले जो क्वेश्चन आते थे उसमें यहाँ पर सीक्वेंस आपको देखने को मिलता था कि जैसे कि अगर सामान्य ज्ञान के क्वेश्चन आ रहे हैं तो यहाँ पर टोटल 50 क्वेश्चन सामान्य ज्ञान के ही थे। और उसके बाद में दैनिक विज्ञान शुरू होता था, उसके बाद में मैथमेटिक्स शुरू होता था। लेकिन हाल ही के जितने भी एग्जाम थे उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें यहाँ पर अगर आप सामान्य ज्ञान पहला क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है तो सेकंड क्वेश्चन हो सकता है मैथमेटिक्स या दैनिक विज्ञान का कोई सा भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए। 2-3 क्वेश्चन एक साथ देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है कि वन बाय वन यहाँ पर अलग अलग सब्जेक्ट के यहाँ पे क्वेश्चन आपको देखने को मिले। तो इस प्रकार से इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी, अगर कोई कैंडिडेट यहाँ पर मैथमेटिक्स पे फोकस करता है तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो यहाँ पर डेली साइंस का जाता है। तो यहाँ पर वो जो फोकस है वो यहाँ पर टूट जाता है। तो इससे यहाँ पर कट ऑफ पर भी जरूर यहाँ पर इफेक्ट पड़ने वाला है। नेक्स्ट जो यहाँ पर पेपर जो सेकंड था वो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पर उसमें 150 थे। और टोटल जो मार्किंग थी वो 100 नंबर की। और जो यहाँ पर दो सब्जेक्ट थे, हिंदी और इंग्लिश, प्रत्येक जो सब्जेक्ट के यहाँ पर 75 क्वेश्चन थे। और यहाँ पर भी वही समस्या थी कि यहाँ पर जो पेपर था, पेपर में जो क्वेश्चन थे वो सीक्वेंस में ना होकर के हिंदी और इंग्लिश में यहाँ पर कोई सा भी यहाँ पर प्रश्न हिंदी के बाद इंग्लिश का भी देखने को मिल सकता था, इंग्लिश के बाद आपको हिंदी में भी देखने को मिल सकता था। तो इस प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चंस का जो सीक्वेंस था वो यहाँ पर तोड़ दिया गया था, जिससे कि सबसे बड़ी समस्या ये है कि यहाँ पर जो एक तो जो सब्जेक्ट पे जो कमांड होती है, जो यहाँ पर हम फोकस करते हैं सब्जेक्ट पर, वो यहाँ पर कंटिन्यू नहीं रहा। इससे यहाँ पर जरूर यहाँ पर जो यहाँ पर कट ऑफ है उस पर भी आपको डिफरेंस आपको थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बात हम करेंगे यहाँ पर कि जो पेपर का जो एनालिसिस है हम वो करते हैं। तो देखिए, पेपर जो फर्स्ट था वो मॉडरेट टू हार्ड की तरफ था। और अगर हम इसकी एवरेज स्कोर की बात करें तो यहाँ पर अराउंड 55% के आसपास आपको रहना चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए। इसमें जो मॉडरेट टू हार्ड की तरफ आप देखोगे तो यहाँ पे जो मैथमेटिक्स का जो लेवल था बहुत अच्छा था। और साथ ही साथ जो दैनिक विज्ञान थी उसका लेवल भी आपको खासा अच्छा देखने को मिला है। साथ ही साथ यहाँ पर जो जनरल जहाँ पर सामान्य जो जीके थी उसमें भी आपको बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिले हैं। उसी बाद सेकंड जो पेपर की बात करें तो हम जो पेपर सेकंड था वो इजी टू मॉडरेट की तरफ था। मतलब यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर इजी थोड़ा सा सामान्य से यहाँ पर थोड़ा मॉडरेट की तरफ था। जिसमें यहाँ पर एवरेज स्कोर की बात करेंगे तो यहाँ पर 65% के आसपास आपको देखने को मिलेगा। हो सकता है कि 65 से थोड़ा बहुत ऊपर आपको देखने को मिले जनरल के लिए। बात करें टोटल अगर एवरेज स्कोर की बात करेंगे तो यहाँ पर 58 से 63% के आसपास आपको 3 गुना की कट ऑफ के लिए आपको देखने को मिलेगा। उसके साथ यहाँ पर जो टोटल जो 3 गुना जो कैंडिडेट यहाँ पर टाइपिंग के लिए पास किए जाएंगे, तो उसके अगर आप संख्या जानना चाहते हो तो 4197 का आप 3 से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो 12,591 के आसपास आपको कैंडिडेट्स यहाँ पर 3 गुना के टाइपिंग के लिए यहाँ पर पास से किए जाएंगे। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर कट ऑफ की। अगर बात करें हम जनरल जो टीएसपी एरिया की कट ऑफ की बात करेंगे हम,
जनरल नॉन टीएसपी एरिया की कट ऑफ की बात करें तो जनरल जो नॉन टीएसपी एरिया है तो 2018 में जो कट ऑफ रही थी, 2018 में जो कट ऑफ थी वो यहाँ पर 122.2 थे जनरल की। नॉन टीएसपी में जनरल की जो कट ऑफ थी 2018 में, ये 3 गुना के लिए कट ऑफ है। टाइपिंग के 3 गुना की जो कट ऑफ आती है, मैं उसका यहाँ पर कंपैरिजन अभी यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। जो फाइनल कट ऑफ थी वो यहाँ पर 215 के आसपास थी, जनरल की जो फाइनल कट ऑफ थी। तो सबसे पहले हम जनरल की बात करें तो जनरल 2018 की बात 18 की जो कट ऑफ थी वो 122.2 थी, और अभी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं चॉइस में कि 125 से 135 के बीच में आपको कट ऑफ देखने को मिल सकती है। हो सकता है 122 से आपको थोड़ी बहुत कम भी देखने को मिल जाए, लेकिन ऐसा बहुत कम चांसेस है। बात करें फीमेल कैटेगरी की तो यहाँ पर फीमेल कैटेगरी में 108.96 यहाँ पर कट ऑफ हुई थी 2018 में। अभी हाल ही में आप 110 से 2 120 के बीच में कम आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। इसी प्रकार विडो और डाइवर्स, विडो में यहाँ पर 89.69 कट ऑफ हुई थी 2018 में। अभी 2024 में आप 85 से 95 यहाँ पे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। और डाइवर्स यहाँ पर 2018 में कट ऑफ थी 84.32, यहाँ पर कट ऑफ थी 2018 में। अभी 2024 में आप 80 से 90 के बीच में आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हो। ये जो दोनों कट ऑफ है डाइवर्स और विडो, ये यहाँ पर अनएक्सपेक्टेड है, क्योंकि यहाँ पर नंबर ऑफ कैंडिडेट्स के ऊपर यहाँ पर इफेक्ट पड़ेगा कि यहाँ पर नंबर ऑफ कैंडिडेट्स यहाँ पर कितने थे, तो उसी के हिसाब से यहाँ पर कट ऑफ ऊपर नीचे इनकी होती रहती है। नेक्स्ट बात है हम करेंगे यहाँ पर नॉन टीएसपी, जो ईडब्ल्यूएस की नॉन टीएसपी की बात करते हैं तो यहाँ पर जो ईडब्ल्यूएस 2018 में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से यहाँ पर कट ऑफ नहीं थी। तो 2024 की अगर बात करें तो अगर हम एक्सपेक्ट करते हैं तो 110 के आसपास आपको कट ऑफ ईडब्ल्यूएस की देखने को मिलेगी। अगर फीमेल कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर 90 के आसपास आपको कट ऑफ यहाँ पर देखने को मिलेगी। और विडो डाइवर्स जो कैटेगरी है इनमें आपको अनएक्सपेक्टेड कट ऑफ आपको देखने को मिलेगी, या तो हो सकता है एनए भी आपको देखने को मिल जाए, या फिर आपको जो मिनिमम मार्किंग है जो कि 40% या 35% वो भी आपको देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर एससी जो नॉन टीएसपी एरिया है, इसमें अगर जनरल कैटेगरी बात करें 2018 में जो कट ऑफ थी वो 92.60 थी, 92.60 थी 2018 में। और बात करें 2024 की जो एससी में अगर जनरल कैटेगरी की बात करें तो अपन 95 से 105 के बीच में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। अप्रोक्स आप ऐसे कह सकते हो 50% के आसपास आप 3 गुना के लिए आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। फीमेल कैटेगरी बात करें तो मिनिमम मार्किंग थी 35%, तो उसी के आसपास यहाँ पर 36% गई थी यहाँ पर 71.44, और अभी यहाँ पर 2024 में 70 से 85 के बीच में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। 35% से ऊपर आप फीमेल कैटेगरी के यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हो। विडो और डाइवर्स जो दोनों कैटेगरी है उनमें यहाँ पर कट ऑफ आपको अनएक्सपेक्टेड यहाँ पर देखने को मिलेगी। 2018 में जो विडो कैटेगरी थी उसमें एनए थी, और डाइवर्स कैटेगरी में यहाँ पर 71.44 कट ऑफ यहाँ पर देखने को मिली थी। अभी हम 2024 में यहाँ पर दोनों में अनएक्सपेक्टेड कट ऑफ देखने को हमें मिलेगी। बात करेंगे यहाँ पर एस टी नॉन टीएसपी कैटेगरी, तो एस टी नॉन टीएसपी कैटेगरी की जनरल जो कैटेगरी कट ऑफ थी जो 18 में वो 77.07 थी, और 2024 में अगर हम एक्सपेक्ट करें तो 75 से 90 तक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बात करें फीमेल कैटेगरी की तो फीमेल कैटेगरी 2018 में जो कट ऑफ थी वो 70.41, जो कि यहाँ पर मिनिमम मार्किंग थी। अभी हम जो फीमेल कैटेगरी की जो हम कट ऑफ एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो 71 से लेकर के 80 तक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। विडो कैटेगरी और डाइवर्स कैटेगरी, तीनों जो फीमेल विडो और डाइवर्स तीनों कैटेगरी का यहाँ पर कट ऑफ 2018 में 70.41 रही थी, और अभी हम जो तीनों कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं 71 से लेकर के 80 तक। हो सकता है यहाँ पर अनएक्सपेक्टेड यहाँ पर एनए भी किसी में आपको देखने को मिले। उसके बाद हम ओबीसी की नॉन टीएसपी कैटेगरी बात करते हैं तो ओबीसी नॉन टीएसपी कैटेगरी जो जनरल कैटेगरी कट ऑफ थी वो थी 115.84। अभी हम जो 2024 में एक्सपेक्ट कर रहे हैं ओबीसी में, तो ओबीसी में जो कंपटीशन वो थोड़ा ज़्यादा बड़ा है, तो यहाँ पर 120 से 130 के बीच यहाँ पर अप्रोक्स आप यहाँ पर अनुमान लगा सकते हो कि इतनी कट ऑफ हमारी 3 गुना जो टाइपिंग के लिए वो आप रह सकती है। बात करें फीमेल कैटेगरी तो फीमेल कैटेगरी तो 2018 की जो कट ऑफ थी वो 95.60 थी। अभी हाल ही में 2024 में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपकी कट ऑफ 90 से 105 के बीच में रह सकती है।
वीडियो डाइवर्स कैटेगरी यहाँ पर कट ऑफ अनएक्सपेक्टेड ही रहेगी आपके यहाँ पर, हो सकता है एनए भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाए। बात करेंगे यहाँ पर एमबीसी कैटेगरी के नॉन टीएसपी एरिया की, तो नॉन टीएसपी एरिया में जनरल जो कैटेगरी जो कट ऑफ थी वो यहाँ पर 2018 में 86.73 थी। अभी यहाँ पे 2024 में 85 से 95 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं एमबीसी कैटेगरी में। फीमेल कैटेगरी की बात करते हैं हम, 2018 में जो कट ऑफ थी वो 81.66 थी, और अभी हम 2024 में जो एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो 80 से 90 तक आप एक्सपेक्ट यहाँ पर कर सकते हो, जो कि मिनिमम मार्किंग थी 40%, वो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। वीडियो और डाइवर्स कैटेगरी में यहाँ पर 2018 में जो कट ऑफ थी एनए थी, तो अभी यहाँ पर 2024 में आप अनएक्सपेक्टेड यहाँ पर कट ऑफ देख पाओगे। हो सकता है कि आप एनए ही देखने को मिले, या फिर कैंडिडेट मिलते हैं तो फिर आप यहाँ पर कुछ कट ऑफ आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट बात करें कि जनरल टीएसपी कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो अगर हम बात करें, तो जनरल में जो टीएसपी एरिया की जो कट ऑफ 2018 में वो 80.17 थी, 80.17, और फीमेल में भी 80.17 थी, और डाइवर्स में भी 80.17 थी। यहाँ पर 2018 की कट ऑफ में बता रहा हूँ। डाइवर्स कैटेगरी में यहाँ पर एन ए था, और अभी हम 2024 के अगर एक्सपेक्ट करें तो यहाँ पर 80 से लेकर के 90 तक आप कट ऑफ एक्सपेक्ट कर सकते हो। अभी फीमेल विडो और डाइवर्स में आप यहाँ पर सब अनएक्सपेक्टेड है, यहाँ पर आपको एन ए बी देखने को मिल सकता है, या फिर आपको कट ऑफ भी देखने को मिल सकती है। फीमेल कैटेगरी में आपको कट ऑफ देखने को मिलेगी 100%, और वो 80 से लेकर के 90 तक ही आपको देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर एससी जो टीएसपी एरिया उसकी बात करते आते हैं, तो एससी टीएसपी एरिया में जनरल जो कैटेगरी कट ऑफ थी वो 2018 में जो जनरल और फीमेल जो कट ऑफ थी वो 71.39 थी। अभी हाल ही में जो जनरल और फीमेल की 2024 में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि वो 71 से लेकर के 80 तक यहाँ पर रह सकती है। विडो और डाइवर्स जो कैटेगरी है वहाँ पर 2018 में एनए था, अभी आप 2024 में अनएक्सपेक्टेड कट ऑफ यहाँ पर देखा हुआ, या फिर हो सकता है आपको वापस से एनए ही आपको देखने को मिले। बात करेंगे यहाँ पर एसटी कैटेगरी के टीएसपी एरिया कट ऑफ की बात करते हैं, तो जनरल में यहाँ पर 71.59 थी, और फीमेल पर भी 71.59 थी, और विडो और डाइवर्स में यहाँ पर एनए थी। अभी यहाँ पर जो जनरल और फीमेल कैटेगरी के आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि 71 से लेकर के 80 तक के आपकी कट ऑफ रहेगी, और विडो और डाइवर्स में यहाँ पर अनएक्सपेक्टेड रहेगा, वही एनए हो सकता है, या फिर यहाँ पर कुछ कट ऑफ आपको देखने को मिल सकती है। नॉन टीएसपी एरिया में अगर हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात करें तो हम यहाँ पर देखते हैं कि जो बीएलवी जो कट ऑफ है वो 70, एचआई कट ऑफ 70, एलडीसीपी कट ऑफ 97.6475, एक्स सर्विसमैन की 70, स्पोर्ट्स पर्सन के यहाँ पर 70 कट ऑफ आपको देखने को मिली थी। हो सकता है कि अभी जो कट ऑफ है वो आपको अनएक्सपेक्टेड देखने को मिले, किसी कैटेगरी में कम तो किसी कैटेगरी में ज़्यादा उछाल देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर जो टीएसपी एरिया थे उसकी कट ऑफ 2018 की। 2018 जो टीएसपी एरिया कट ऑफ थी वो यहाँ पर बी एल वी की 70, एच आई की, एन ए एल डी सी पी की 70, एक्सर्विसमैन 70, स्पोर्ट पर्सन के यहाँ पर 80 थे। तो अभी आपको जो 2024 की जो कट ऑफ है वो भी यहाँ पर आपको अनएक्सपेक्टेड यहाँ पर देखने को मिलेगी। ये जो कट ऑफ थी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन जो कट ऑफ थी वो सभी 2018 कट ऑफ मैंने आपको यहाँ पर बताई है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, और आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो एक लाइक जरूर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, पहली बार अगर आप विजिट कर रहे हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा।